सुनो, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे दूसरा बॉयफ्रेंड मिल गया। अच्छा सुन, तूने मेरा दिल तोड़ा, भगवान तुझे ख्वाब देगा। तूने मेरा दिल तोड़ा, भगवान तुझे ख्वाब देगा। इतना दिन मेरा दिल में रही, बड़ा कौन तेरा बाप देगा। बाकी दुनिया যে মানুষ অল্পতেই খুশি হয়, যে মানুষ অল্পতেই খুশি হয়, সে কিন্তু অল্প আঘাতেই অনেক কষ্ট পায়। मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। मुझे एक घंटा फर्क नहीं पड़ता लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। मेरी लाइफ मेरी मर्जी से चलती है, किसी दूसरे की सोच से नहीं। काल रात को मोबाइल खराब था मेरा, 9 बजे नींद आ गई। गोर वाले हॉस्पिटल लगाई। যে আগে বেনামাজি সে আজ নামাজি, তার অতীত নিয়ে কষ্ট দিয়ে, কারণ আল্লাহ যাকেই পছন্দ করে তাকেই হেদায়েত করে। নামাজকে বলো না কাজ আছে। হে আল্লাহ, আমাদের যাদের মা বাবা দুনিয়া ছেড়ে চলে গেছে তাদেরকে জান্নাতুল ফিরদৌস দান করুন, যারা বেঁচে আছে তাদেরকে নেক হায়াত দান করুন। বাড়িওয়ালা নাই রে, বাড়ি নাই রে দুনিয়াতে, বাড়িওয়ালা নাই রে, বাড়ি নাই। ना सुना वैसे ना मेरे चुने रे, तुम चेहरा कैसे जिनका चेहरा मेरे मोहम्मद ऐसे है, मोहम्मद ऐसे है, नूरी नूरी जिनका चेहरा, मेरे मोहम्मद ऐसे है, नूरी नूरी जिनका चेहरा, मेरे मोहम्मद ऐसे है। बेचे आसी सुस्त आसी, बेचे आसी सुस्त आसी, 3 बेला चलून एक बार बोली अल्हम्दुलिल्लाह। जिनका चेहरा मेरे मोहम्मद ऐसे है। जे कष्ट আল্লাহ কে স্মরণ করা, যে আল্লাহ কে স্মরণ করা সেটাই হচ্ছে নিয়ামত। সুবহানাল্লাহ। जिनका चेहरा मेरे मोहम्मद ऐसे है। तेरा मेरा रिश्ता गल गल ते लड़दे
ओ भाई क्या हुआ? यार फेंक दो यार लाइन का यार लाइन सब यहीं गिरा दो यार इतना स्मोक में कर रहा हूँ इतना बढ़िया क्या हुआ? पागल हो गया क्या? मंगल पांडे देख रहा था, कोई फांसी लगा रहा था तेरे को। मैं सपना देख रहा था। तुझे अभी भी लगता है कि जीत तेरी हो? तुझे लग सकता है कि तू मेरे सामने ऐसे मारेगा, तो मुझे क्यों नहीं लग सकता कि जीत मेरी होगी? लगता है तुझे गन का मतलब नहीं पता। अगर ये चल गई तो भेजा उड़ा देती है। Combat model 9mm pistol, caliber 45 ACP, trigger single action, magazine capacity 8 rounds. Weight 1077 grams. Loaded magazine weight 123 grams. Total weight 1200 grams. 1200 ग्राम की वजन वाली पिस्टल से जब कोई पॉइंट ब्लैंक रेंज से निशाना लगाता है तो उसका हाथ 45 डिग्री के एंगल पर होना चाहिए, लेकिन तेरा हाथ 40 डिग्री के एंगल पर। मतलब तेरी गन में बुलेट्स नहीं है। बिना बुलेट्स की गन से भेजा उड़ाएगा कैसे? बुलेट्स कैसे नहीं है? मैंने खुद लोड की थी। ये देख, ये रही बुलेट्स। पुलिस के साथ खेल खेलने के लिए दिमाग बुलेट से भी ज्यादा तेज होना चाहिए। नाउ द शो बिगिन्स। জীবনে এমন একটা বন্ধু বানাও সে যেন আয়না ও ছায়ার মতো হয়, কারণ আয়না কখনো মিথ্যা বলে না আর ছায়া কখনো ছেড়ে যায় না। এই সকল নারী জাহান্নামী হবে, এই সকল নারী জাহান্নামী হবে যারা কাপড় পরেও উলঙ্গ থাকে। ईद मुबारक सब लोगों को हमारा ईद मुबारक, ईद मुबारक। जो रोजा नहीं रखते वो अच्छे नहीं होते, जो रोजा नहीं रखते वो अच्छे नहीं होते, उन्हें रब ना बख्श।